1 चम्मच जीरा। जीरा नहीं, अजवाइन नहीं, जीरा, गोलकी, काली मिर्च, ब्लैक पेपर, ये क्या है? दालचीनी, दालचीनी। अब चीनी है ना दाल है, फिर भी दालचीनी। लौंग, हल्दी है तो ठीक, नहीं है तो ठीक। अदरक, अदरक, जिंजर, पुदीना नहीं, तुलसी का पत्ता। चल तो इंडक्शन या गैस पे पति को चढ़ा देंगे, उसमें पानी, पति नहीं पतीला, सब मिलाकर उसको मिक्सी में बना देंगे पेस्ट, और फिर दे देंगे पतीले को पतीले में डाल देंगे। इसे 10 मिनट खोलाएं, 10 मिनट खूब खोलाएं, जितना गुस्सा उतना खोलाएं। उसके बाद डालें गुड़, जैगरी, 2 चम्मच जैगरी, 1 2, बस ऐसे खोलाना है 10 मिनट तक। खोल के ये पीले से कलवा हो जाएगा। बस 1 लाख साल बाद वो आपको ऐसा दिखेगा। ट्रे, कप और काढ़ा। वाह, ये तैयार हो गया।